How to fix call sound problem in Realme C11, C12 एंड C15। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने Realme के जो डिवाइस है उसमें कॉल साउंड प्रॉब्लम अगर आप फेस कर रहे हैं तो उसको कैसे आप फिक्स कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपको भी जो है कॉलिंग पे साउंड प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, अच्छे से आपका जो है साउंड पास नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों क्या प्रॉब्लम हो सकती है, कैसे कैसे आपको सॉल्व करना है प्रॉब्लम, ये सब दोस्तों मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, और साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। और अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो उसके लिए भी वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे कॉल साउंड प्रॉब्लम क्यों होते हैं, तो कई बार दोस्तों नेटवर्क की वजह से होते हैं, ये तो आपको पता ही होगा। ठीक है, तो एक बार मोबाइल के जो सिम है उसको फ़्लाइट मोड कर दीजिए। मोबाइल को फ़्लाइट मोड करके आप एक बार दोबारा से ट्राई करके देखिए, फ़्लाइट मोड को डिसेबल करते हुए। अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर सेम प्रॉब्लम है तो अपना जो सिम है उसको इजेक्ट करके एक बार दोबारा से री इंसर्ट कीजिए। ठीक है, इससे क्या होता है, कॉल लाइन क्लियर हो जाती है। तो एक बार आप ये ट्राई करके देखिए। तो जब आप इजेक्ट करते हैं, ठीक है, अपनी सिम को, तो मोबाइल को उसी वक्त रिस्टार्ट भी कर लीजिए और उसके बाद री इंसर्ट कीजिए अपनी सिम को। उसके बाद दोस्तों चेकआउट करके देखें, आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है पहला बेसिक सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो ये करने के बाद अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर सेम ही ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रहा है तो आप जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको क्या करना है, ड्यूअल सिम एंड मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करना है। ठीक है, ड्यूअल सिम एंड मोबाइल नेटवर्क। उसके बाद अपना सिम को ओपन करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा इस तरह का इंटरफेस। तो आपको करना क्या है दोस्तों, प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाना है और नेटवर्क सेलेक्ट करना है। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है, नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने की वजह से नेटवर्क नहीं आते। तो 4G 3G 2G के बीच में नेटवर्क सेलेक्ट करें। जो भी नेटवर्क अच्छा है आपके एरिया के हिसाब से आप उसको सेलेक्ट करते हुए ट्राई करके देखिए। कैरियर ऑप्शन भी है। कैरियर ऑप्शन पे क्या होता है, ऑटो सेलेक्ट को बंद कर दीजिए, नेक्स्ट पे क्लिक करते जाइए तो आपको मैनुअल नेटवर्क मिल जाएगा। ठीक है, आपके एरिया में कौन सा नेटवर्क अभी अवेलेबल है वो आप चेक कर लीजिए अपनी सिम के हिसाब से और उसी में कनेक्ट करके आप यूज़ कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले नेटवर्क को सुधार के देखिए, अगर सॉल्व हो जाता है नेटवर्क प्रॉब्लम सॉल्व करते ही आपका प्रॉब्लम भी, तो अच्छी बात है। फिर भी दोस्तों सेम प्रॉब्लम आ रहा है यहाँ पे, तो आपको क्या करना है, आपको जाना है ऐप मैनेजमेंट के अंदर पे। ऐप मैनेजमेंट पे जाने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है फ़ोन सर्विस, लेकिन सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा शो सिस्टम प्रोसेस पर। शो सिस्टम प्रोसेस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, नीचे फ़ोन सर्विस पर आ जाना है। ठीक है, तो उसमें जाइए और फोर्स स्टॉप कर दीजिए। फोर्स स्टॉप करते हुए आपको मैनेज फोर्स स्टॉप करते हुए आपको जाना है स्टोरेज यूजेस पर, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, डेटा को क्लियर कर देना है। जैसे डेटा क्लियर होगा, मोबाइल को रिस्टार्ट करते हुए एक बार दोबारा से रीचेक करके देखिए। इससे सॉल्व हो जाना चाहिए आपका प्रॉब्लम। अगर सॉल्व होता है तो आपका काम बन चुका है। लेकिन दोस्तों मान लीजिए इसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना है, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है। ठीक है, जैसे ही मोबाइल सॉफ्टवेयर यहाँ पर अपडेट होगा, आपका कॉल साउंड प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आप जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और जब भी आप कॉल पे है तब दोस्तों आपने वॉल्यूम को भी इंक्रीज़ करके देखिए। ठीक है, जब कॉल पे है तभी कीजिए, क्योंकि कॉलिंग पे रहते हैं, अगर आप वॉल्यूम को इंक्रीज़ करते हैं तो कॉल वॉल्यूम इंक्रीज़ होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप इस सॉल्यूशन को कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कभी कभार क्या होता है, एयर स्पीकर ख़राब हो जाते हैं। ठीक है, अगर आपका मोबाइल काफ़ी पुराना हो चुका है तो एयर स्पीकर का प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं, जनरेट हो जाते हैं। तो क्या होते हैं, उसमें आपको टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स करना होता है वो प्रॉब्लम को। ठीक है, अगर ख़राब हो चुका है आपका एयर स्पीकर, अगर वारंटी नहीं गया है तो आप सर्विस सेंटर पर चले जाइए, फ्री में रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।